ਇਹ ਚਿਪਸ ਖਾਦਿਆਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਭਾਜੀ ਨਵੇਂ ਆਲੂਆਂ ਦੀ ਚਿਪਸ ਜੇ ਨਵੇਂ ਆਲੂਆਂ ਦੀ ਚਿਪਸ आलू कुतर कुतर के मशीन च पाई जा रहा है चिप्स तैयार करी जा रहा है। गोल एंड फिंगर चिप्स, गोल एंड फिंगर चिप्स। और भाजी बड़े मसाले पाए ने और तुहानू केड़े केड़े मसालियां दा नां दसां। इहदे विच ते बड़े मसाले पाए ने, तितर मसाले, बटेर मसाले, मुर्ग मसाले, बकरा मसाले। और भाजी बड़े मसाले पाए ने मेरा वीर। सोहनी ते मनमोहनी चिप्स जी अल्लाह दी मेहरबानी दे नाल वीर खा रहे ने, भरा खा रहे ने, बजुर्ग खा रहे ने, बच्चे खा रहे ने, जवान खा रहे ने। चिप्स करारी, चिप्स करारी, चिप्स करारी, चिप्स करारी। लो फिर रेहड़ी दरवाज़िਆਂ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਜੇ, रेहड़ी बाजार ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਜੇ। 5 रुपए ਦੀ, 10 रुपए ਦੀ, 20 रुपए ਦੀ, 50 रुपए ਦੀ। कैचअप पा के, कैचअप पा के, मुर्ग मसाले, बटेर मसाले, मछली मसाले पा के ये जनाब चिप्स तैयार की गई जे। एक खान नू चिप्स जे चिप्स और जैका मुर्गे दियां बोटियां दा, खान नू चिप्स जैका तितरां दियां बोटियां दा, क्योंकि मसाले ही इदां दे पाए ने। सोहनी ते मनमोहनी चिप्स बनाई जे अल्लाह दी मेहरबानी दे नाल। इधर तशरीफ ले आओ मेरा वीर, अल्लाह दी मेहरबानी दे नाल ते रब दे फजल दे नाल चिप्स खादियां पता लगदा जे वेखिया नहीं। ये ते बड़ी करारी ते बड़ी प्यारी चिप्स जे मेरा वीर। इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। रश दा टाइम जेड़ा वीर भरा पहले पहले 5 रुपए, 10 रुपए, 20 रुपए, 50 रुपए बढ़ाने की कोशिश करेगा। उस वीर भरा नू चिप्स भी पहले मिलेगी ते भुल चुक भी नहीं होएगी। भाजी बड़ी करारी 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 ते प्यारी चिप्स जे। मुंह करारे कर लो, दिल पिछौरी कर लो। चिप्स वाला आ गया जे भाजी। लो फिर चिप्स वाली रेड़ी आई जे सज तज के ते चिप्स खाओ मेरे वीरों रज रज के। ते नहीं कोई बेचेगा इहदे नाल दी चिप्स। नवे आलू, नवे आलू, आलू धो के साफ करके आलू कुतर कुतर के मशीन च पाई जा रहा है। जनाब दी अखां दे सामने ताजा ते सजरा चिप्स तैयार हो रही है अल्लाह दी मेहरबानी दे नाल। नवे नवे आलूआं दी चिप्स जे, नवे आलूआं दी चिप्स जे। आ जाओ मेरा वीर। ए खान नू आलू जैका तितरां दियां बोटियां दा। भाजी बटेर मसाले, तितर मसाले, मुर्ग मसाले, जैके नराले खाओ मेरा वीर। ये चिप्स नू खाणगे दिल वाले। चिप्स बड़ी मजेदार जे भाजी। लै जाओ मेरा भरा। 5 रुपए, 10 रुपए, 20 रुपए, 50 रुपए दी चिप्स। इस तो इलावा सालगिरह दे मौके ते किसी भी फंक्शन ते अगर चिप्स चाहिए होवे ते आर्डर नाल भी तैयार की जाती जे। ये चिप्स खादियां पता लगदा है भाजी नवे आलूआं दी चिप्स जे, नवे आलूआं दी चिप्स। आलू कुतर कुतर के मशीन च पाई जा रहा है, चिप्स तैयार करी जा रहा है। गोल एंड फिंगर चिप्स, गोल एंड फिंगर चिप्स। और भाजी बड़े मसाले पाए ने और तुहानू केड़े केड़े मसालियां दा नां दसां। इहदे विच ते बड़े मसाले पाए ने, तितर मसाले, बटेर मसाले, मुर्ग मसाले, बकरा मसाले। और भाजी बड़े मसाले पाए ने मेरा वीर। सोहनी ते मनमोहनी चिप्स जी अल्लाह दी मेहरबानी दे नाल वीर खा रहे ने, भरा खा रहे ने, बजुर्ग खा रहे ने, बच्चे खा रहे ने, जवान खा रहे ने। चिप्स करारी, चिप्स करारी, चिप्स करारी, चिप्स करारी। लो फिर रेहड़ी दरवाज़िਆਂ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਜੇ, रेहड़ी बाजार ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਜੇ। 5 रुपए ਦੀ, 10 रुपए ਦੀ, 20 रुपए ਦੀ, 50 रुपए ਦੀ। कैचअप पा के, कैचअप पा के, मुर्ग मसाले, बटेर मसाले, मछली मसाले पा के ये जनाब चिप्स तैयार की गई जे। एक खान नू चिप्स जे चिप्स और जैका मुर्गे दियां बोटियां दा, खान नू चिप्स जैका तितरां दियां बोटियां दा, क्योंकि मसाले ही इदां दे पाए ने। सोहनी ते मनमोहनी चिप्स बनाई जे अल्लाह दी मेहरबानी दे नाल। इधर तशरीफ ले आओ मेरा वीर, अल्लाह दी मेहरबानी दे नाल ते रब दे फजल दे नाल चिप्स खादियां पता लगदा जे वेखिया नहीं। ये ते बड़ी करारी ते बड़ी प्यारी चिप्स जे मेरा वीर। इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। रश दा टाइम जेड़ा वीर भरा पहले पहले 5 रुपए, 10 रुपए, 20 रुपए, 50 रुपए बढ़ाने की कोशिश करेगा। उस वीर भरा नू चिप्स भी पहले मिलेगी ते भुल चुक भी नहीं होएगी। भाजी बड़ी करारी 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 ते प्यारी चिप्स जे। मुंह करारे कर लो, दिल पिछौरी कर लो। चिप्स वाला आ गया जे भाजी। लो फिर चिप्स वाली रेड़ी आई जे सज तज के ते चिप्स खाओ मेरे वीरों रज रज के। ते नहीं कोई बेचेगा इहदे नाल दी चिप्स। नवे आलू, नवे आलू, आलू धो के साफ करके आलू कुतर कुतर के मशीन च पाई जा रहा है। जनाब दी अखां दे सामने ताजा ते सजरा चिप्स तैयार हो रही है अल्लाह दी मेहरबानी दे नाल। नवे नवे आलूआं दी चिप्स जे, नवे आलूआं दी चिप्स जे। आ जाओ मेरा वीर। ए खान नू आलू जैका तितरां दियां बोटियां दा। भाजी बटेर मसाले,
ਤਿੱਤਰ ਮਸਾਲੇ, ਮੁਰਗ ਮਸਾਲੇ, ਜ਼ੈਕੇ ਨਰਾਲੇ, ਖਾਓ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਇਹ ਚਿਪਸ ਨੂੰ ਖਾਣਗੇ ਦਿਲ ਵਾਲੇ। ਚਿਪਸ ਬੜੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਜੇ ਭਾਜੀ, ਲੈ ਜਾਓ ਮੇਰਾ ਭਰਾ। 5 ਰੁਪਏ, 10 ਰੁਪਏ, 20 ਰੁਪਏ, 50 ਰੁਪਏ ਦੀ ਚਿਪਸ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਲਗਿਰਾ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਤੇ ਅਗਰ ਚਿਪਸ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਆਰਡਰ ਨਾਲ ਵੀ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਜੇ। ਇਹ ਚਿਪਸ ਖਾਦਿਆਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਭਾਜੀ ਨਵੇਂ ਆਲੂਆਂ ਦੀ ਚਿਪਸ ਜੇ, ਨਵੇਂ ਆਲੂਆਂ ਦੀ ਚਿਪਸ। ਆਲੂ ਕੁਤਰ ਕੁਤਰ ਕੇ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਪਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਚਿਪਸ ਤਿਆਰ ਕਰੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਗੋਲ ਐਂਡ ਫਿੰਗਰ ਚਿਪਸ, ਗੋਲ ਐਂਡ ਫਿੰਗਰ ਚਿਪਸ। ਉਹ ਭਾਜੀ ਬੜੇ ਮਸਾਲੇ ਪਾਏ ਨੇ। ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮਸਾਲਿਆਂ ਦਾ ਨਾਂ ਦੱਸਾਂ? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬੜੇ ਮਸਾਲੇ ਪਾਏ ਨੇ। ਤਿੱਤਰ ਮਸਾਲੇ, ਬਟੇਰ ਮਸਾਲੇ, ਮੁਰਗ ਮਸਾਲੇ, ਬੱਕਰਾ ਮਸਾਲੇ। ਉਹ ਭਾਜੀ ਬੜੇ ਮਸਾਲੇ ਪਾਏ ਨੇ ਮੇਰਾ ਵੀਰ। ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਮਨਮੋਹਣੀ ਚਿਪਸ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀਰ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਭਰਾ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੱਚੇ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਵਾਨ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਚਿਪਸ ਕਰਾਰੀ, ਚਿਪਸ ਕਰਾਰੀ, ਚਿਪਸ ਕਰਾਰੀ, ਚਿਪਸ ਕਰਾਰੀ। ਲਓ ਫਿਰ ਰੇੜੀ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਜੇ।